ये है टॉप 7 ऐसे पोकेमॉन जिन्हें मास्टर बॉल भी कैच नहीं कर सकती। और नंबर 1 वाले को देख के तुम मुझे गाली देने वाले हो। नंबर 7 और नंबर 6 पे आएंगे हुपा हुपा अनबाउंड, क्योंकि जब तुम इन्हें कैच करने के लिए मास्टर बॉल फेंकोगे तभी तुम्हारे सामने पोर्टल खोल के उस मास्टर बॉल को तुम्हारे ऊपर ही मार देगा, इसलिए मत कैच करना इसे। हाँ, नंबर 5 और नंबर 4 पे आएगा जैसी एंड जमाजेंटा, क्योंकि तुम इन्हें कैच नहीं कर सकते और ये तुम्हें अच्छे से पता है। नंबर 3 विस्कैश, और अगर तुमने इसको वो मास्टर बॉल फेंका तो ये उसी मास्टर बॉल को चबा कर डकार भी ले लेगा, इसलिए मास्टर बॉल वेस्ट मत करो ऐसे भुक्कड़ पोकेमॉन में फेंक के। एंड नंबर 2 आर्कियस, क्योंकि भाई वो गॉड पोकेमॉन है, अगर वो मास्टर बॉल से पकड़ में आ गया तो पूरी दुनिया ही खत्म है। और नंबर में कौन है चलो मैं आपको बताता हूँ, लेकिन उससे पहले यहाँ तक वीडियो देख रहे हो और अगर आपको वीडियो देखकर थोड़ा सा ही मजा आया तो प्लीज लाइक और सब्सक्राइब कर दो, क्योंकि फ्री होता है। एंड नंबर 1 पिकाचू, और तुम पिकाचू को मास्टर बॉल से क्यों नहीं पकड़ सकते इसका आंसर तुम मुझे कमेंट में बताओ।